प्यारे बच्चों नमस्ते। आज आपकी मॉर्निंग क्लास में कुछ नया नया आपके सामने है। सबसे पहले आप सरस्वती वंदना कीजिए, उसके बाद आपको एक कहानी सुननी है, द सन एंड द डोंकी, पिता बेटा और गधा। ये आपकी पुस्तक 151 ईसॉप्स फेबल्स के पेज नंबर 22 पर है। इसका कहानी नंबर है 34। हिंदी और इंग्लिश में इसका वीडियो नंबर है 1622 और 1623। आपने कहानी अच्छी तरह से सुन ली है, तो अब आपको प्रश्न क्वेश्चंस सुनने हैं और उनके उत्तर अपनी कहानियों वाली नोटबुक में लिखने हैं। आपको प्रश्न नहीं लिखने हैं, उत्तर नंबर 1 से 13 लिखकर उसके सामने केवल उत्तर लिखने हैं। उत्तर 2 या 3 शब्दों में लिखने हैं। आपने अगर सरस्वती वंदना कर ली है और कहानी भी सुन ली है, तो अब प्रश्न सुनिए, छोटे छोटे उत्तर लिखिए। ठीक 10 बजे आपको इन प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। आप उत्तर जांच कर हमें 12 बजे तक नंबर भेज दीजिएगा। नंबर आपकी मार्कशीट में चढ़ा दिए जाएंगे। चलो अब प्रश्न शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, हु वाज सीन वॉकिंग ऑन फुट। Question number 1. Who was seen walking on foot? Question number 1. Who was seen walking on foot? Question number 2. Who was riding the donkey? Question number 2. Who was riding the donkey? Question number 2. Who was riding the donkey? Question number 3. Who said, shameless boy, making your father walk? Question number 3. Who said, shameless boy, making your father walk? Question number 3. Who said, shameless boy, making your father walk? Question number 4. Hearing this, who got down? Question number 4. Hearing this, who got down? Question number 4. Hearing this, who got down? Question number 5. Who started to ride the donkey? Question number 5. Who started to ride the donkey? Question number 5. Who started to ride the donkey? Question number 6. Who said, cruel man, making your little son walk? Question number 6. Who said, cruel man, making your little son walk?
Question number 6. Who said, "Cruel man, making your little son walk"? Question number 7. Listening this, who were riding the donkey? Question number 7. Listening this, who were riding the donkey? Question number 7. Listening this, who were riding the donkey? Question number 7. Listening this, who were riding the donkey? Question number 8. Again, who said, "Idiots, both of you are overloading the poor donkey"? Question number 8. Again, who said, "Idiots, both of you are overloading the poor donkey"? Question number 8. Again, who said, "Idiots, both of you are overloading the poor donkey"? Question number 9. Who got down from the donkey? Question number 9. Who got down from the donkey? Question number 9. Who got down from the donkey? Question number 10. Who carried the donkey on their shoulders? Question number 10. Who carried the donkey on their shoulders? Question number 10. Who carried the donkey on their shoulders? Question number 11. After a distance, who struggled? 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 Question number 12. Who couldn't control the donkey? Question number 12. Who couldn't control the donkey? Question number 12. Who couldn't control the donkey? Question number 13. Who fell in a river and died? Question number 13. Who fell in a river and died? Last question number 13. Who fell in a river and died? Last question, number 13. Who fell in a river and died?
अब हिंदी में प्रश्न सुनिए और दो या तीन शब्दों में उत्तर लिखिए। अब हिंदी में प्रश्न सुनिए और दो या तीन शब्दों में उत्तर लिखिए। एक, किससे पैदल चलते देखा गया? एक, किससे पैदल चलते देखा गया? एक, किससे पैदल चलते देखा गया? दो, गधे पर कौन सवार था? दो, गधे पर कौन सवार था? दो, गधे पर कौन सवार था? तीन, किसने कहा, बेशर्म लड़के, तुम तो गधे पर सवार हो और तुम्हारे पिता पैदल चल रहे हैं, तुमको शर्म नहीं आती? तीन, किसने कहा, बेशर्म लड़के, तुम तो गधे पर सवार हो और तुम्हारे पिता पैदल चल रहे हैं, तुमको शर्म नहीं आती? तीन, किसने कहा, बेशर्म लड़के, तुम तो गधे पर सवार हो और तुम्हारे पिता पैदल चल रहे हैं, तुमको शर्म नहीं आती? चार, यह सुनकर कौन उतर गया? चार, यह सुनकर कौन उतर गया? चार, यह सुनकर कौन उतर गया? पांच, गधे पर कौन सवार हो गया? पांच, गधे पर कौन सवार हो गया? पांच, गधे पर कौन सवार हो गया? छह, किसने कहा, क्रूर आदमी, अपने छोटे बेटे को पैदल चला रहे हो, खुद गधे पर सवार हो? छह, किसने कहा, क्रूर आदमी, अपने छोटे बेटे को पैदल चला रहे हो, खुद गधे पर सवार हो? छह, किसने कहा, क्रूर आदमी, अपने छोटे बेटे को पैदल चला रहे हो, खुद गधे पर सवार हो? सात, यह सुनकर गधे पर कौन सवार हो गया? सात, यह सुनकर गधे पर कौन सवार हो गया? सात, यह सुनकर गधे पर कौन सवार हो गया? आठ, फिर किसने कहा, बेवकूफ, तुम दोनों बेचारे गधे पर बोझ डाल रहे हो? आठ, फिर किसने कहा, बेवकूफ, तुम दोनों बेचारे गधे पर बोझ डाल रहे हो? आठ, फिर किसने कहा, बेवकूफ, तुम दोनों बेचारे गधे पर बोझ डाल रहे हो? नौ,
गधे से कौन उतरा? नौ, गधे से कौन उतरा? नौ, गधे से कौन उतरा? दस, किसने गधे को अपने कंधों पर उठा लिया था? दस, किसने गधे को अपने कंधों पर उठा लिया था? दस, किसने गधे को अपने कंधों पर उठा लिया था? दस, किसने गधे को अपने कंधों पर उठा लिया था? ग्यारह, कुछ दूर के बाद किसने संघर्ष किया? ग्यारह, कुछ दूर के बाद किसने संघर्ष किया? ग्यारह, कुछ दूर के बाद किसने संघर्ष किया? बारह, गधे को कौन नियंत्रित नहीं कर सका? बारह, गधे को कौन नियंत्रित नहीं कर सका? बारह, गधे को कौन नियंत्रित नहीं कर सका? तेरह, कौन नदी में गिर गया और मर गया? तेरह, कौन नदी में गिर गया और मर गया? तेरह, कौन नदी में गिर गया और मर गया? बच्चों, कल एक नई कहानी खूब सारे प्रश्नों के साथ। आज के उत्तरों का इंतजार कीजिए ठीक 10 बजे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।